हेलो फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हैं हमारे पास Redmi Note 10 आया है जिसमें इंसर्ट सिम का प्रॉब्लम है। सिम कार्ड लगा हुआ है, देख सकते हैं, फिर भी सिम कार्ड कनेक्ट नहीं हो रहा है। और सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी है, IMEI नंबर भी है, बेसबैंड भी है, फिर भी सिम कार्ड कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो Redmi Note 10s में एक कॉमन प्रॉब्लम है कि CPU ड्राई सोल्ड हो जाता है, तो ही ये प्रॉब्लम आता है। एक दो कॉमन प्रॉब्लम और भी है, कैमरा बंद हो जाना, लोगो पे खड़े हो जाना, ऐसा 2-3 कॉमन प्रॉब्लम है जो CPU से ही आता है। आप सब देख सकते हैं, CPU रिवॉल्व करके फिक्स करते हैं, उसके बाद प्रॉब्लम देखते हैं सॉल्व हुआ कि नहीं। देखिए CPU रिवॉल्व हो गया है। अब इसको बोर्ड में फिक्स करते हैं। पहले थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे, उसके बाद लाइनिंग पे सेट करके CPU फिर हिट करेंगे। जैसे थोड़ा सा मूव होगा चेक कर लेंगे, तो जब समझेंगे फिक्स हो गया है। देखिए फिक्स हो गया CPU, थोड़ा सा मूव करके देख लिए हैं। अब थोड़ा टाइम ठंडा हो जाएगा, उसके बाद बोर्ड में फिक्स करके देखते हैं। देखिए बोर्ड में फिक्स कर लेते हैं, उसके बाद ऑन करके देखते हैं। सिम ट्रॉली भी लगा लेंगे। देखिए सिम कार्ड भी लगा लिए हैं, देखिए ऑन हो रहा है और सिम कार्ड भी कनेक्ट हो गया है। ऑन होता है फिर देखते हैं। देखिए ऑन हो गया, सिम कार्ड का सिंबल भी आ गया है। कैमरा थोड़ा रुक गया था इसलिए वीडियो पूरा नहीं बन पाया है, लेकिन सिम कार्ड कनेक्ट हो गया है। वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।